अरे डॉक्टर साहब मेरे भैया को बहुत खांसी हो रही है। चलो चलो। बहुत खांसी हो रही है। डॉक्टर साहब बचा लो। डॉक्टर साहब इसे जल्दी से बचा लो, ना बहुत परेशान कर रखा घर वालों को। अरे यार मैं तो ढोरों का डॉक्टर हूँ यार, तुम तो इंसान के थोड़ी वाला है यार डॉक्टर साहब इसे ठीक कर दो, ये कौन सा ढोर सा कम है। चलो अच्छा देख लेता हूँ इसका भी। भैया ये बन गई डोज, ये तुम्हारे भैया की खांसी के साथ साथ सांस भी बंद कर सके है। लगा दो इसकी खांसी बंद हो जाए कैसे न कैसे। अब लगा दो। लो पहले इसकी टांगा पकड़ लें। लो पकड़ी गई इसकी खांसी, जल्दी दे दो।